पर्व अर्थात गांठ या जोड़। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारत जैसे बृहद विविधता वाले देश के विविधताओं से युक्त लोगों को एक सूत्र में बांधने या जोड़ने का कार्य ही ये पर्व या त्योहार करते हैं। जहाँ व्यक्ति सभी भेदभाव और गिले शिकवे भूलकर एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। होली भी इन्हीं में से एक है। होली एक ऐसा रंग बिरंगा त्योहार है जिसे हर धर्म के लोग पूरे उत्साह और मस्ती के साथ मनाते हैं। प्यार भरे रंगों से सजा ये पर्व हर धर्म, संप्रदाय, जाति के बंधन खोलकर भाईचारे का संदेश देता है। इस दिन सारे लोग अपने पुराने गिले शिकवे भूलकर गले लगते हैं और एक दूजे को गुलाल लगाते हैं। बच्चे और युवा रंगों से खेलते हैं। फागुन मास की पूर्णिमा को ये त्योहार मनाया जाता है। होली के साथ अनेक कथाएं जुड़ी हैं। होली मनाने के एक रात पहले होली को जलाया जाता है। इसके पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक कथा है। भक्त प्रहलाद के पिता हिरण्यकश्यप स्वयं को भगवान मानते थे। वह विष्णु के विरोधी थे, जबकि प्रहलाद विष्णु भक्त थे। उन्होंने प्रहलाद को विष्णु भक्ति करने से रोका। जब वे नहीं माने तो उन्होंने प्रहलाद को मारने का प्रयास किया। प्रहलाद के पिता ने आकर अपनी बहन होलिका से मदद मांगी। होलिका को आग में न जलने का वरदान प्राप्त था। होलिका अपने भाई की सहायता करने के लिए तैयार हो गई। होलिका प्रहलाद को लेकर चिता में जा बैठी, परंतु विष्णु की कृपा से प्रहलाद सुरक्षित रहे और होलिका जलकर भस्म हो गई। ये कथा इस बात का संकेत करती है कि बुराई पर अच्छाई की जीत अवश्य होती है। आज भी पूर्णिमा की होली जलाते हैं और अगले दिन सब लोग एक दूसरे पर गुलाल, अबीर और तरह तरह के रंग डालते हैं। ये त्योहार रंगों का त्योहार है। होली का ये पावन त्योहार लगभग पूरे विश्व और भारत के हर कोने में मनाया जाता है। भारत में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान राज्यों में इसे धुलेंडी के नाम से जाना जाता है। महाराष्ट्र, गुजरात और गोवा में इसे फागुन पूर्णिमा, रंग पंचमी और शिमगा के रूप में मनाते हैं। वहीं पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में इसे ढोल पूर्णिमा, बसंत उत्सव के रूप में जाना जाता है। इस त्योहार का असली रंग तो ब्रज की होली में देखने को मिलता है। इसमें अद्भुत असीम आनंद बरसता है। एक तरफ पूरे विश्व की होली, दूसरी तरफ ब्रजधाम की होली और बरसाने की लठ होली पूरे देश में प्रचलित है। यहाँ पर बरसने वाले रंगों की समता कहीं नहीं मिल सकती। श्री कृष्ण और राधा की लीला संस्कृति में बसे फाग गीत का कृष्ण की अनोखी नगरी मथुरा वृंदावन रंग से सजी सारोबार हो जाती है। वाराणसी के घाट सतरंगी होकर होली खेले रघुबीरा जैसे सुंदर गीत की गूंज के साथ पूरे देश में जश्न का माहौल उत्पन्न कर देते हैं। जैसा कि हमारे पूर्वजों द्वारा हमको ये आशीर्वाद विरासत में मिला है कि हर त्योहार को उन्होंने प्राकृतिक और वैज्ञानिक महत्व से भी जोड़ा है, जैसे कि होलिका दहन। क्या आप जानते हैं होलिका दहन के पीछे प्रहलाद की कहानी के साथ साथ एक और भी रहस्य जुड़ा हुआ है, और वह ये है कि शीत ऋतु के बाद जब वातावरण में गर्मी बढ़ने लगती है तो अचानक संधिवात के कारण कई तरह के विषाणुओं का जन्म होने लगता है, जो वातावरण में कई तरह की बीमारियां फैलाने लगते हैं। उन्हीं से रक्षा हेतु होलिका दहन का प्राकृतिक और वैज्ञानिक महत्व है कि जब होलिका दहन किया जाता है तो उस समय वातावरण में मौजूद विषाक्तता का भी नाश हो जाता है, और साथ ही जब होलिकाग्नि की परिक्रमा की जाती है तो हमारे शरीर का तापमान उस समय 50 डिग्री से अधिक हो जाता है, जिससे कि हमारे शरीर में मौजूद हानिकारक विषाक्त तत्वों का नाश हो जाता है। साथ ही शीत ऋतु के बाद शरीर में जिस आलस्य का जन्म होता है, होलिकाग्नि उस आलस्य को ऊर्जा में बदल देती है। इसके साथ ही हमारे पूर्वजों ने एक और आयुर्वेदिक उपचार का आशीष दिया है। कहते हैं होलिका दहन के दिन जब बच्चे को सच्चे मोती का सेवन कराने से उसे वर्ष भर के चेचक रोग से सुरक्षा मिलती है। अब हम आते हैं रंगों के उत्सव पर। रंगों के उत्सव के पीछे भी एक वैज्ञानिक महत्व है। हमारा शरीर कई प्रकार के रंगों से बना हुआ है। किसी भी एक रंग का अभाव शरीर के अंगों को शिथिल करने लगता है, तो होली के समय पर प्राकृतिक रंगों के इस्तेमाल से उस विशेष रंग की पूर्ति हो जाती है, जो कि शरीर को स्वास्थ्य प्रदान करती है।
गीत संगीत के साथ उत्साह और उल्लास पूर्वक इस पर्व को मनाने से वातावरण में सकारात्मकता का संचार होता है और प्रकृति की खूबसूरती मानव मन की खूबसूरती को और भी बढ़ा देती है। इस समय पर नीम की कोपल, आम की बोर, चंदन आदि का लेपन किया जाता है, जो कि लंबे समय तक हमारी बीमारियों से रक्षा करते हैं। हुआ ना प्रकृति और पर्व का अद्भुत संगम। माँ वरदायिनी का त्योहारों के रूप में भी हमारे जीवन में आगमन। इसलिए आइए प्रकृति के साथ प्राकृतिक रंगों से होली मनाएं और प्रकृति प्रेम की नई इबारत गढ़ें। प्रकृति प्रेम की इबारत ग्रीन डोनर। थैंक यू।